दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं फिर आप लोगों के लिए एक नई आयुर्वेदिक नुस्खा लेकर हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे खांसी रोग की सारी समस्याएं और सारी बातें, और खांसी को ठीक करने के उपाय भी हम इसी वीडियो के अंदर जानेंगे। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे वीडियो के अंदर इसी चैनल पर एंड तक बने रहिए, ताकि आपको सारी बातें अच्छी तरह समझ में आ जाएं। दोस्तों, खांसी एक ऐसी घातक बीमारी है जिसकी वजह से आपको टीबी के रोग का भी समस्या को सामना करना पड़ेगा। एक हफ्ता से ज़्यादा खांसी टीबी के रूप ले सकती है दोस्तों, और खांसी की वजह से अस्थमा यानी दम्मा रोग भी होते हैं। तो दोस्तों, चलिए हम जानते हैं खांसी रोग को ठीक करने के लिए हम कौन सी दवाई इस्तेमाल करेंगे और कैसे इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, खांसी रोग होने के कारण ज़्यादा दिन तक नज़ला ज़ुकाम रहने की वजह से खांसी होती है, क्योंकि नज़ला ज़ुकाम जो है उसका बलगम जो है सांस नली के अंदर जाकर जमा हो जाती है, जिसकी वजह से खांसी रोग होते हैं। फेफड़ों के अंदर बलगम जमा हो जाता है, जिसकी वजह से खांसी रोग होती है। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को ऐसी दवाई बताऊंगा जिसके इस्तेमाल से आपकी खांसी एक हफ्ता के अंदर बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, खांसी रोग के अंदर उस दवाई से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। दोस्तों, खांसी रोग के लिए आप खुद दवाई तैयार कर सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस रेड कलर की बटन जो सब्सक्राइब की है, इसे दबा करके सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ में जो बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर दीजिएगा, और वीडियो को यहां से लाइक ज़रूर कर दीजिए। और अगर इसके रिलेटेड अगर कोई सवाल मुझसे पूछना हो तो आप कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। दोस्तों, मैं आप लोगों को जो जो चीज़ें बताऊंगा वो सब आपको लेना है, और ये चीज़ें आपको बहुत ही आसानी से मिल भी जाएगी। नंबर 1, इंद्रायण के फल यानी घुमरी, कचरी, आप इनको जो नाम दे सकते हैं। इंद्रायण के फल भी कहा जाता है, इसे घुमरी भी कहते हैं और कचरी भी कहते हैं इनको। और उस चीज़ की फ़ोटो भी आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो आपको घुमरी का फल लेना है और उसके अंदर एक छेद कर देना है। दोस्तों, छेद करने के बाद उसके अंदर आपको काली मिर्च भर देना है। उस छेद के ज़रिया काली मिर्च को अच्छी तरह से उसके अंदर भर देना है। काली मिर्च भरने के बाद उसके ऊपर आटा सान करके उस सुराख को जो है अच्छी तरह से आपको बंद कर देना है। और इस फल को जो है धूप के अंदर 2 घंटे रखना है, या फिर गर्म राख के अंदर आप रख सकते हैं। 2 घंटे बाद उस फल के अंदर से काली मिर्च के दानों को अच्छी तरह से निकाल लेना है दोस्तों, और बराबर मात्रा में आपको पीपल ले लेना है, और दोनों को अच्छी तरह से पीस कर चूर्ण बना लेना है। और उस चूर्ण को 1 चम्मच शहद के अंदर 1 से 4 ग्राम तक जो है आप इसे यूज़ कर सकते हैं। 1 से 4 ग्राम चूर्ण जो है 1 चम्मच शहद के अंदर डालकर आपको 2 टाइम खाना है। इस तरह करने से एक हफ्ता के अंदर खांसी रोग बिल्कुल ठीक हो जाती है दोस्तों। और ध्यान रहे दोस्तों, इस दवाई के खाने के बाद आपको 1 घंटा तक पानी वानी नहीं पीना है। दोस्तों, इस दवाई को आप घर के अंदर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि दोस्तों, इस दवाई की कोई नुकसान नहीं है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई ख़राबी नहीं है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।